एवरीवन, वेलकम टू ऑडियोलॉजी विद अंकिता। तो आज हम सीखेंगे ABCD ऑफ ऑडियोलॉजी। तो स्टे ट्यून्ड विथ मी एंड लेट्स स्टार्ट। तो पहली है A फॉर ऑडियोमीटर, B फॉर बोन वाइब्रेटर, C फॉर केबल्स, D फॉर डायग्राम। सो लेट्स चेक आउट क्या है ऑडियोमीटर। दिस इज ऑडियोमीटर। ऑडियोमीटर पे क्या करते हैं हम लोग, टेस्टिंग करते हैं ऑडियोमीटर में। ऑडियोमीटर में ये डायल्स है, ये स्विच है जिससे हम लोग टोन्स देते हैं। यू कैन सी हियर द स्विच, दिस इज द ग्राफ विच वी क्रिएट। और फिर इंटरप्रेट करते हैं किसको कितना ईयरिंग लॉस है। बेसिकली ऑडियोमीटर जो होता है वो एक केबिन में हम लोग करते हैं, जो केबिन साउंड प्रूफ टाइल्स से बना हुआ होता है। दिस आर साउंड प्रूफ टाइल्स, जिससे क्या होता है बाहर का जो साउंड है बहुत ही कम आता है और टेस्टिंग में कोई रुकावट नहीं क्रिएट करता है। देन B फॉर बोन वाइब्रेटर। सो एज यू कैन सी दिस इज अ बोन वाइब्रेटर। बोन वाइब्रेटर जो होता है ना, वो हम लोग हेड के अराउंड प्लेस करते हैं और उससे BC थ्रेशोल्ड्स हम चेक करते हैं, आपके कान के थ्रेशोल्ड्स। एंड C फॉर केबल्स। केबल्स जो होता है बहुत ही मेन इम्पॉर्टेंट पार्ट प्ले करता है। ये केबल सारे ऑडियोमीटर के साथ कनेक्ट करते हैं एक्सेसरीज को, जैसे कि हेडफोन्स हो गया, बोन वाइब्रेटर हो गया। ये इसके थ्रू एक हिडन डिपार्टमेंट रहता है, तो उसके थ्रू ये कनेक्ट होता है ऑडियोमीटर्स के साथ। बेसिकली बहुत सारे इक्विपमेंट्स आप देख सकते हैं यहाँ पे है। एंड दिस आर द हेडफोन्स जो हम प्लेस करते हैं अराउंड योर हेड, तो जिससे हम लोग थ्रेशोल्ड चेक करते हैं। बेसिकली यहाँ पे पेशेंट एक बैठता है तो हम लोग क्लोज कर देते हैं ये डोर, और यहाँ पे ग्लास है जिससे हम देख सकते हैं कि पेशेंट्स का रेस्पॉन्स क्या है। एंड नाउ वी सिट हियर व्हाइल चेकिंग द पेशेंट। फिर D फॉर आ जाता है आपका डायग्राम। तो डायग्राम इज़ वेरी मच इम्पॉर्टेंट। डायग्राम मतलब ये ऑडियोग्राम बोलते हैं हम लोग। तो ऑडियोग्राम जो होता है वो कुछ इस तरह से होता है। दिस आर द इंटरप्रिटेशन ऑफ ए नॉर्मल ऑडियोग्राम। नॉर्मल हियरिंग थ्रेशोल्ड जिसका होता है तो उसका इंटरप्रिटेशन होता है 0 से 15 के अंदर अगर रहेगा आपका, तो दैट इज विल बी नॉन एज नॉर्मल। तो राइट का हम लोग राइट पेन के साथ मार्क करते हैं, लेफ्ट का हम लोग ब्लू पेन के साथ मार्क करते हैं, क्योंकि हमारे फील्ड में R मतलब रेड, R मतलब राइट। सो रेड इज नोटेड एज राइट। तो फिर ये हो गया आपका नॉर्मल ऑडियोग्राम। नॉर्मल ऑडियोग्राम में एज यू कैन सी बहुत टाइप्स के ऑडियोग्राम्स होते हैं। ये है एक डुप्लीकेट ऑडियोग्राम पेशेंट का, जिसका हम देख सकते हैं सामने राइट साइड में। इनको देख सकते हैं आप 25 में है, पर डीप जा रहा है नीचे। दीज आर फ्रीक्वेंसीज दीज आर लो फ्रीक्वेंसीज, दीज आर हाई फ्रीक्वेंसीज, दीज आर मिड फ्रीक्वेंसीज। लो फ्रीक्वेंसीज में क्या होता है, जैसे ड्रम की आवाज़, बहुत बड़ी बड़ी आवाज़ वो सब सुनाई देती है, जैसे मेल की आवाज़ हो जाती है, वो लो फ्रीक्वेंसी में सुनाई देती है। और हाई फ्रीक्वेंसी में क्या सुनाई देती है, हाई फ्रीक्वेंसी में श वाली आवाज़ें सुनाई देती है। तो फिर इसमें क्या आप देख सकते हैं, माइल्ड लॉस है इनको 25। जितना नीचे आपका जाता है ना ग्राफ, उतना सीवियरिटी लेवल बढ़ते जाता है आपका। तो ये ग्राफ जो देख रहे हैं, ये ग्राफ यहाँ तक तो माइल्ड है, लेकिन फिर इसके नेक्स्ट वाले फ्रीक्वेंसी में ये 70 सीवियर लेवल तक आ चुका है। तो इसको डीप बोलते हैं हम लोग, 6 किलोहर्ट्ज में डीप होता है, तो सीवियर डीप है। तो हम लोग इसका इंटरप्रिटेशन ऐसे करेंगे, माइल्ड लॉस है लेकिन सीवियर डीप है हाई फ्रिक्वेंसी में। हाई फ्रिक्वेंसी में श वाली आवाज़ उनको बिल्कुल भी नहीं सुना दे रही है। यहाँ पे देख सकते हैं स्पीच बनाना टाइप का एक कर्व है, इसको स्पीच बनाना बोलते हैं। तो इसमें सारी वावल्स जितनी वर्ड्स है आप सुन पाते हैं। इसके नीचे अगर आपका ग्राफ जाता है तो ये सारे वावल्स या वर्ड्स आपको सुनने में नहीं आता है, कम आता है, ज़ोर से बोलना पड़ता है। So these are other audiograms. So these are basically ABCD of audiology. Now we'll see another audiogram. ये जो ऑडियोग्राम है ये स्लोपिंग ऑडियोग्राम है, मतलब इनका नॉर्मल है लो फ्रिक्वेंसीज में, जैसे कि देख सकते हैं 15 to 20 नियर बाय नॉर्मल। पर धीरे धीरे जब आप फ्रिक्वेंसी की तरफ बढ़ रहे हैं तो ये धीरे धीरे भी नीचे जा रहा है।
तो ये बेसिकली इसको बोलते हैं स्लोपिंग काइंड ऑफ हियरिंग लॉस. दिस इज अ ग्रेट कैंडिडेसी ऑफ हियरिंग एड जो RIC रिसीवर इन द ईयर कैनल लगाने का कैंडिडेसी होता है, क्योंकि इनका जो है ऐसा नहीं कि उनका फ्लैट टाइप ऑफ हियरिंग लॉस है. दिस इज अ स्लोपिंग टाइप ऑफ हियरिंग लॉस. फ्लैट टाइप ऑफ हियरिंग लॉस कब होता है, जैसे आपको मैं दिखा दूँ. दिस इज फ्लैट काइंड ऑफ हियरिंग लॉस जहाँ पे स्लोपिंग नहीं है, ऑलमोस्ट इक्विवेलेंट 30 से 50 के अंदर आप देख सकते हैं ये ऑडियोग्राम में. कभी भी आपका ऑडियोग्राम 50% के नीचे आ रहा है या 40% के नीचे आ रहा है तो देन यू आर ए कैंडिडेसी फॉर हियरिंग एड. तो ज़्यादातर लोग ये सवाल पूछते हैं कि हमें हियरिंग एड कब लगाना चाहिए. तो आपको कब लगाना चाहिए, जब आपका ग्राफ 40 से नीचे आ रहा है तब लगाना चाहिए. एंड इन दिस केस ऑल्सो यू विल नीड ए हियरिंग एड, क्योंकि चाहे आपका ग्राफ अच्छा क्यों ना हो लो फ्रिक्वेंसी पर मिड एंड हाई फ्रिक्वेंसी में ये मॉडरेट टू सीवियर लेवल पे आ रहा है. मॉडरेट मतलब 50 इज़ नोन एज मॉडरेट एंड 70 आफ्टर 70 इट इज़ नोन एज सीवियर. तो ये सीवियर लेवल पे आ रहा है, तो मतलब ये भी एक कैंडिडेसी है हियरिंग एड के. लेकिन टाइप्स ऑफ हियरिंग एड अलग अलग आते हैं, तो ये ग्राफ के हिसाब से हम लोग हियरिंग एड फिट करते हैं.